हेलो दोस्तों, आप नहीं देख रही है टेक्निकल गुरुजी, आप देख रहे हैं सस्ता गुरुजी। आज सस्ता गुरुजी अनबॉक्सिंग करेंगे कीबोर्ड का, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो ये रहा कुछ डिटेल्स और ये रहा इसका ब्रांडिंग लॉजिटेक जो भी है, मॉडल नंबर यहाँ पे कुछ है, उसका एमआरपी वगैरह वगैरह। ये है साइड बग्स का, ये देखो लॉजिटेक K120। तो चलो इसको काटते हैं। पहले तो ये है कि आप ऑफलाइन लो तो ज़्यादा बेहतर है, कम रेट में मिलेगा। अगर ऑनलाइन लोगे तो ज़्यादा ही होगा हमेशा। ऑनलाइन भी मैं आखिर में दिखा दूंगा ऑनलाइन में कितना प्राइस है या नहीं, और ऑफलाइन आपको कितना पड़ेगा। और ये बजट है, चीप मॉडल का है, बजट वाला कीबोर्ड, वो भी लॉजिटेक का। तो लॉजिटेक कंपनी के भरोसे चला सकते हो इसको, और क्या। तो ये लो, इसका एकदम नॉर्मल सा ही अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस है, कुछ नहीं है, एकदम नॉर्मल। ऊपर सिर्फ एक फाइबर दिया हुआ है प्लास्टिक का। ये रहा केबल, ये कुछ 2 मीटर के आसपास है उसका लेंथ। और नीचे एक थोड़ा सा कुछ वो मैनुअल्स है, उसका आवाज़ थोड़ा सुन लो आराम से। ये रहा कुछ आवाज़ की क्लिक्स का। नॉर्मली अच्छा ही है, नॉर्मल चलेगा, चीप में और क्या दे देंगे, या उखाड़ता नहीं है, ठीक है। तो ये लो क्लोज लुक थोड़ा ले लो, क्लोज में देख लो कैसा है लॉजिटेक का लुक वाइज। हाँ, और कुछ आखिर में कुछ फ़ोटोज़ दे देंगे, इसका नॉर्मल जो फ़ोटोज़ कुछ इसको चिपका देंगे आखिर में, आपको देख लीजिएगा। और अमेज़ॉन से भी कंपेयर कर देंगे, चलो अमेज़ॉन भी कंपेयर कर देते कितना रेट है ये। तो ये रहा अमेज़ॉन, चलो देख लेते हैं यहाँ पे कितना पड़ता है। पर अमेज़ॉन से सस्ता ही पड़ेगा आपको, ऑफलाइन ले सकते हो नॉर्मली। तो माउस आ रहा है इसका नॉर्मली ऑप्शन में। हाँ, कीबोर्ड आ जा। तो ये रहा आपका कीबोर्ड, ये वाला नहीं, ये बहुत रेट है, नीचे देखो 650 में। ये अब नॉर्मली 650 लिखा है, पर अब ऑफलाइन नॉर्मली इससे कम मिल जाएगा। मेरे को वो 530 कुछ पड़ा था, और आपको उससे भी सस्ता 500 से नीचे भी ला सकते हो अगर आप ठीक से बार्गेनिंग करके लाओ तो। और लिंक सब डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, और नॉर्मली जो भी चाहिए इसका मिल जाएगा। अगर ऑफलाइन ख़रीदना चाहते हो, अगर नहीं खरीद पा रहे हो तो भी मैसेज कर सकते हो, कमेंट करो, मैं रिप्लाई दूंगा उसका। अगर चाहिए तो ऑफलाइन में 500 या 500 के नीचे दिलवा सकते हैं, 500 में दिलवा सकते हैं ये ऑफलाइन से। तो ऑनलाइन से तो ऑफलाइन बहुत ही बेहतर है। हाँ, अगर आखिर तक वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, और आप नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइए चैनल को, तो थोड़ा सा मोटिवेट मिलेगा मेरे को। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।